इस बच्ची के स्कूल में आज भूत बन के आने का कंपटीशन है। इसीलिए इसकी माँ इस बच्ची का ऐसा मेकअप करती है कि देखकर आपके हाथ पैर का कांप जाएंगे। बच्ची की माँ मेकअप और घर के सामान से उसको तैयार करती है। आगे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। माँ ने बच्ची को ऐसा तैयार किया है कि आज स्कूल के कंपटीशन में बच्ची पहला नंबर लेकर आएगी।